क्या आप पुराने खांसी से परेशान है और आपके खांस खांस कर जान निकल गए हैं और आपके ऐंठन वाली खांसी हो रही है और कफ जम गई है और कफ बहुत सता रही है आपके और बहुत दिन से खांसी ठीक नहीं हो रही है और बलगम बस जमा हो गई है और इससे निजात पाने के लिए आप एक ऐसे रेमेडी अपनाइए जिसके अपनाने से आपके बहुत अच्छी होगी, क्योंकि इससे ऐसे अडूसा का हिंदी में इससे अडूसा कहते हैं। ये अडूसा के बोट और फल है और ये अडूसा में हमारे अस्थमा के लिए बहुत पुरानी खांसी के लिए बहुत अच्छी होती है। ये पौधा ये आयुर्वेद में बहुत शक्तिशाली है। अस्थमा, ब्रोंकाइटिस और कफ और ट्यूबरकुलोसिस के लिए ये सांस से समस्याओं में बहुत आराम मिलते हैं और इसके पत्तियों के उपयोग किया जाता है। इसके पत्तियों में जो ये पत्तियां है, इसके पत्तियों में अल्कलाइड और बेसिनोन गुण पाए जाते हैं जो हमारे शक्तिशाली गुण होते हैं जो ब्रोंकाइटिस कफ निकालने में और सूजन के जो हमारे गले में सूजन होते हैं उसको ठीक करने में मदद करते हैं। जो हमारे फीवर हो गई है, फीवर में बहुत आराम मिलते हैं। इसी के साथ है रेस्पिरेटरी में बहुत रिलीफ मिलते हैं। श्वास संबंधी में राहत, छाती में जकड़न और को कम करता है और हमारे वायु मार्ग खोलने में मदद करते हैं। जो हमारे ऐंठन वाली खांसी है, पुरानी खांसी है, उसको ठीक करने में मदद करते हैं। ब्रोंकाइटिस में राहत मिलते हैं। इसको कफ निवारक है। ये फेफड़ों का कफ निकालने में मदद करते हैं। इसमें एंटी बैक्टीरियल, एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टीज होते हैं इसमें, जिससे नेचुरल एंटीबायोटिक गुण पाया जाता है और हमारे जो इन्फेक्शन हो गए हैं, इन्फेक्शन में फाइट करता है और थ्रोट इन्फेक्शन के और ट्यूबरकुलोसिस में राहत मिलते हैं इससे। और ये एंटी इन्फ्लामेटरी पेन रिलीफ पाया जाता है। जो हमारे स्वेलिंग होता है, ये इतने ही नहीं, इसके लेने से हमारे गठिया में मदद करते हैं और इसके हमारे जैसे कि पीलिया, दस्त, संक्रमण, खुजली के उपचारों में उपयोग किया जाता है। आंतरिक रूप से ये हमारे जो परजीवी होते हैं, जो वर्म पड़ जाते हैं हमारे पेट में, ये कृमिनाशक होते हैं, इसके उपयोग से कीड़ों के निकालने में मदद करते हैं और ये बहुत लाभदायक है। इसके उपयोग अब कैसे किए, इसको हम काढ़े बनाकर और इसके रस और पाउडर को उपयोग में किया जाता है और इसको गर्भवती महिलाओं को नहीं लेना चाहिए, क्योंकि ये गर्भवती महिला के लिए अच्छी नहीं होते हैं। इसके ये बहुत उपयोगी है सर्दी खोखी में। इसके लिए हम यहाँ पर एक लोगों के लिए ये 2 पत्तियाँ के हम इसमें उपयोग करेंगे। इसको ऐसे तोड़ कर लेना है। 2 गिलास पानी लेकर 2 पत्तियाँ लेंगे और इसी के साथ में हम यहाँ पर थोड़ा से हल्दी पाउडर और या कच्चे हल्दी मिलाएंगे। हम यहाँ पर हल्दी पाउडर मिला रहे हैं 1 चमचे और सीधा नमक आधा चम्मच हम सीधा नमक मिला रहे हैं, सिंधे नमक। इससे बहुत अच्छी होते हैं। और इसी के साथ में हम यहाँ पर ये 2 से 4-5 हम काला मरीच के तोड़ कर हम इस पर डाल देंगे, क्योंकि ये काला मरीच भी बहुत अच्छी होते हैं सर्दी खांसी के लिए। इसके हम तोड़ कर हम डाल देंगे। इसकर तोड़कर हम इस सभी को हम पका लेंगे। इस सब डाल करके इससे पानी को आधी होने तक इसको अच्छी से पका लेना।
ये काढ़ा को सुबह और शाम के बनाकर खा लेना, 4 से 5 दिन तक आपको सर्दी खांसी में आराम मिलेगा। ये पकने लगी है और बहुत अच्छी से इसको पकाना है। ये हमारे दादी नानियों के नुस्खे हैं। जब हम छोटा था तभी हमारे दादियों ने इसके काढ़ा बनाकर हमें खिलाते थे और हमें अच्छी होते थे। ये बहुत अच्छी से पक चुकी है और इसके एक गिलास पर डाल करके इसको थोड़ा गर्म ठंडा होने देना और सिप सिप करके खा लेना। इससे क्या होगा, ये आपके जमे हुए कफ, पुराने सर्दी खांसी और ऐंठन वाले खांसी, ब्रोंकाइटिस जैसा रोग में ये बहुत अच्छी काम करते हैं। इसीलिए वीडियो को बहुत लोगों तक पहुंचा देंगे, शेयर कर देंगे। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, दोस्तों में शेयर कर देना और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देना, ताकि हम ऐसे वीडियो बनाएंगे तो सबसे पहले आप लोग देख पाएंगे। बाय बाय, टेक केयर, थैंक यू।